Hello UKG students. Today's subject is English. UKG students, आज जो है आपको कॉपी में साउंड ऑफ ओ बताऊंगी। देखिए स्टूडेंट्स, मैंने साउंड ऑफ ओ आपको कॉपी में आज करा रही हूँ, तो इसको मैं समझाऊंगी, लेकिन मैंने इसका आपको बोर्ड पर भी वीडियो अच्छे से समझाई है। आप उसे भी वॉच करना, बुक की वीडियो भी वॉच करना एंड कॉपी वीडियो भी आपको वॉच करनी है। तो देखिए स्टूडेंट्स, ओ वाई को ऐड करके क्या क्या वर्ड बनाए हैं। JOY जॉय, BOY बॉय, TOY टॉय। OG को COG को, FOG फो, LOG लोग, OT कोट को लगा के, COT कोट, POT पोट, DOT डोट, ON ऑन, DON डॉन, CON कॉन, TON टोन, OB ROB रोब, MOB मोब, JOB जॉब। टर्न योर पेज। नेक्स्ट है ज्वाइन द लेटर्स। इनको आपको प्लस करके लिखने हैं। C + O + P कोक, D + O + G डॉग, H + O + T कोट, M + O + P मोप, C + O + T कोट, P + O + T पोर्ट, N + O + T नॉट। ये आपको इस तरीके से जॉइंट करने हैं। टर्न योर पेज। नेक्स्ट आपका है लुक एट द पिक्चर एंड राइट इट्स नेम। इधर आपकी साइड पिक्चर है, इनके आपको सेम नेम लिखने हैं। सबसे पहली पिक्चर है LOG लोग, TOP टॉप, MOON मून, LOCK लोक, POT पोट, ROSE रोज, COT कोट। नेक्स्ट है कंप्लीट द स्पेलिंग्स। आपको कंप्लीट करनी है स्पेलिंग्स। कैसे करनी है? इसमें आपको वोवेल्स ओ लगाने हैं। JOY जॉय, DOT डॉट, COW काऊ, FOX फॉक्स, POP पॉप, ROD रोड, FROZ फ्रोज। नेक्स्ट है मैचिंग। पिक्चर को वर्ड से मैच करना है। सबसे पहली पिक्चर है मोप। मोप में बेटा पूछा भी होता है। MOP मोप, ROD रोड, TOY टॉय, LOG लोग, POT पोट। नेक्स्ट है सर्किल द करेक्ट वर्ड्स। इसमें आपको वर्ड को सर्कल करना है। वो कैसे करना है? देखिए इधर आपकी जो पिक्चर दी हुई है, इनके 3 आंसर दिए हुए हैं। इनमें से जो राइट आंसर है उन पर आपको सर्कल करना है। तो सबसे पहली पिक्चर है कोट की, तो आपको इसे COT कोट को ऐसे सर्कल करना है। नेक्स्ट है मॉप की पिक्चर, MOP मॉप। फिर है टॉय की, TOY टॉय। लास्ट है LOG लोग। इस तरीके से आपको इन्हें सर्कल करना है और आपको अच्छे से पिक्चर मम्मा की हेल्प से बनवानी है कॉपी में, और आपको ये वर्क कंप्लीट करना है। ओके स्टूडेंट्स, थैंक यू।